एक इंसानुमा बिल्ली गांव में रहती थी। वह बहुत गरीब थी और अक्सर भूखी सो जाती थी। एक दिन उसने ठान लिया कि वह अपना गुजारा मेहनत से करेगी। उसने छोटा सा खेत लिया और उसमें खेती शुरू की। मेहनत और लगन से फसल उगाई। जब अनाज तैयार हुआ तो बिल्ली उसे बाजार ले गई। वहां उसने अनाज बेचा और उससे मछली खरीदी। घर लौटकर मछली पकाई और बड़े स्वाद से खाई। अब वह भूख से परेशान नहीं थी। मेहनत का फल पाकर उसका मन खुशियों से भर गया। कृपया लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले।